समाचारों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें। समाचार अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट्स और शेयर जरूर करें। जिले के तिरोड़ी थाना अंतर्गत महकेपार पुलिस चौकी के गोरेघाट कुडवा ग्राम में एक बाघ ने 50 वर्षीय किसान का शिकार कर उसे मौत के घाट उतार दिया। घटनास्थल वन परिक्षेत्र कटंगी के कुडवा ग्राम के अंतर्गत आता है। ग्राम कुडवा सहित उसके आसपास के ग्रामों में उस समय सनसनी फैल गई जब 50 वर्षीय किसान प्रकाश पाने पिता तुकाराम पाने निवासी कुडवा ग्राम जो अपने खेत की रखवाली करने अपने घर से लगे खेत में फसल की देखरेख के लिए सुबह 4 बजे खेत में बनी झोपड़ी में सोया हुआ था। अचानक 3 मई की सुबह लगभग 6 बजे बाघ ने हमला कर उसका शिकार किया, जिसके कारण उसकी मौत हो गई। खबर लगते ही घटनास्थल पर भारी भीड़ उमड़ पड़ी। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि हमारे आंखों के सामने बाघ ने हमला कर प्रकाश को मार डाला और दहाड़ते हुए जंगल की ओर चला गया। घटना की जानकारी ग्रामीणों एवं उनके परिजनों ने वन परिक्षेत्र कटंगी की वन चौकी गोरेघाट एवं वन परिक्षेत्र अधिकारी को दी। वन विभाग का पूरा अमला मौका स्थल पर पहुंचा और पंचनामा की कार्यवाही की जा रही है। बाघ आसपास के क्षेत्र में ही है और दहाड़ने की आवाज भी सुनाई दे रही है, जिसके कारण दहशत का माहौल बना हुआ है। बाघ हमले से किसान की मौत हो गई। वो दूसरा है।